पीपीटी हाँ जी, बोल रहा हाँ हेलो, कैन यू हियर माय वॉइस? यस मैम, कैन यू हियर माय वॉइस? ओके, ठीक है. Now till now whatever part we have covered, if you have any question you can ask. Till now whatever part we have covered, ask any on that. So that because now we are left with only small part of the peritoneal cavity. So if you have anything to ask, you can ask. Yes, anybody want to ask anything? अच्छा चलो, अगर सबको समझ आ गया राइट. नंबर टू कौन है? क्विज रोल नंबर टू, रोल नंबर टू. Okay. So should I start with the? Okay. So now I start because till now what we have covered is the what is peritoneum, what are the types of peritoneum, what is peritoneal cavity, how the peritoneal cavity is to divide into two parts, that is greater sac and the lesser sac. Then we have seen the further subdivisions of the greater sac by the transverse colon and transverse mesocolon into supracolic and infracolic compartment. Then further we will see the further divisions of the supracolic compartment today. Then we have seen the infracolic compartment, where we will also today see the infracolic compartment. Now then we have seen the different type of peritoneal folds, greater omentum, lesser omentum, ligament of the liver, transverse mesocolon, sigmoid mesocolon, mesoappendix. So these are the different type of peritoneal folds. Then we have seen that the greater sac communicates with the lesser sac through the epiploic foramen, which is also known as foramen of Winslow or additus to lesser sac. Okay, this one. Then we have seen of the peritoneum. And then the horizontal tracing of peritoneum at the different levels. ठीक है, तो मैंने बताया कि आपको tracing पे ऐसा direct question आता है, that very less chances, but मैं कोई guarantee नहीं देती हूँ, but there are very less chances of coming of tracing of the peritoneum. But peritoneal folds पे question greater omentum, lesser omentum, थोड़ा descriptive proper. So these are the foramen, hepatorenal pouch of Morrison. Then these are the and in practical you can be asked. जैसे भी आप कोई organ उठाओगे तो उसमें आप जैसे stomach उठाया तो organ के बारे में, liver उठाया तो ligaments of liver, clear areas of liver. ठीक है, so this you can ask. Then आपने spleen उठाया तो renal ligament, उसके contents. Like this, indirectly you are asked the questions. Intestine, small intestine, so what is mesentery? Okay, so this mesentery, में आपको एक और चीज याद रखनी, you should be familiar with the term windows. जो आपने small intestine की देख लिया होगा, that is the windows, which are basically transmucous, where basically less fat is present. They are known as windows. Now today we will concentrate on lesser sac. ठीक है, lesser sac पे भी short note आता है कई बार. Lesser sac is also known as omental bursa. Now by this time you know what is lesser sac. Lesser sac is the part of peritoneal cavity which lies behind the caudate lobe of liver, lesser omentum. ठीक है, so lesser sac is the part of peritoneal cavity which lies behind the caudate lobe of liver,
lesser omentum. It lies between the and posterior layers of greater omentum. ठीक है, अब इसको omental bursa के कहते हैं। बर्सा आपको पता है कि जनरल बर्सा का टर्म है, इट बेसिकली कंटेन्स द फ्लूइड एंड इज रिस्पॉन्सिबल फॉर फ्रिक्शन फ्री मूवमेंट, इट स्मूदंस द मूवमेंट। तो यही काम उसका ओमेंटल बर्सा का है कि वो स्टमक की एक्सपेंशन और मोबिलिटी अलाउ करता है। ठीक है, इट इज बेसिकली लेसर सैक इज नॉट अ क्लोज सैक, इट कॉम्पीट विद ग्रेटर सैक बाय द एपिपोइक फोरामेन। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नो व्हाट इज लेसर सैक। So lesser sac is the part of peritoneal cavity which lies behind the caudate lobe of liver, behind the posterior layer of lesser omentum, posterior surface of stomach, and between the anterior and posterior layers of the greater omentum. इसको omental bursa भी कहते हैं, because it acts like a bursa and allows the expansion of the stomach, and it also helps in the mobility of stomach. It is not a closed sac. It communicates with the greater sac by epiploic foramen. ठीक है, नाउ दिस इज द डायग्राम। नाउ इसको जो आई विल सजेस्ट यू कि आप लेसर सैक पढ़ने के लिए थोड़ा नीता कुलकर्णी रेफर करें, क्योंकि उसमें बाउंड्रीज ऑफ द लेसर, ठीक है, और उसकी रिसेसर्स के लिए। ठीक है, नाउ यू आर फेमिलियर विद दिस सजाइटल सेक्शन ऑफ द abdominal pelvic cavity, you have referred it for the vertical tracing of peritoneum, पर फिर भी मैं इसको रिपीट करती हूँ। दिस इज द एंटीरियर स्पेक एंड पोस्टीरियर, जहाँ पे वर्टिब्रे होते हैं वो पोस्टीरियर स्पेक होता है। देन यू सी कैन सी द सेक्शन ऑफ द लीवर एंड यू कैन सी द सेक्शन ऑफ स्टमक एंड बिटवीन द लीवर एंड स्टमक दिस इज द लेसर ओमेंटम एंड फ्रॉम द लेजर ऑफ स्टमक यू कैन सी द ग्रेटर ओमेंटम विच इज हैंगिंग। तो पहले आता है एंटीरियर टू लेयर ऑफ ग्रेटर ओमेंटम, देन दे फोल्ड अपॉन देमसेल्व्स टू फॉर्म द पोस्टीरियर लेयर ऑफ ग्रेटर ओमेंटम। ठीक है, देन इट कवर्स द ट्रांसवर्स कोलन एंड देन इट कंटिन्यूज एज ट्रांसवर्स मेसो कोलन एंड रीचेस द पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल। ठीक है, आई रिपीट, दिस इज द लीवर, दिस इज द स्टमक इन सेक्शन एंड द एंटीरियर टू लेयर ऑफ ग्रेटर ओमेंटम which fold upon themselves to form the posterior layer of greater omentum, then it splits the third and fourth layer of greater omentum, splits to enclose the transverse colon, it continues as transverse mesocolon which is attached to the posterior abdominal wall. ठीक है, so ये transverse colon को enclose करके transverse mesocolon बनाएगा जो posterior abdominal wall पे पहुंच गया, and this is the section of duodenum and pancreas on the posterior abdominal wall. ठीक है, so now pink color is whole is the greater sac, this yellow bluish color is the lesser sac, and you can see a foramen is here through which the two sacs they are communicating. Now what are the structures which are forming the anterior wall of the lesser sac? Anterior wall of lesser sac kaise banti hai, ab main start karti hu. Now you know anterior wall is formed by the peritoneum covering the caudate lobe and process of liver, by the posterior layer of lesser omentum, posterior surface of stomach, and anterior two layers of greater omentum. I repeat, anterior wall is formed by the peritoneum covering the caudate lobe of liver, then the posterior layer of greater lesser omentum, then the posterior surface of stomach, and the anterior two layers of greater omentum. ये हो गया इसका posterior wall. सॉरी एंटीरियर वॉल। अब पोस्टीरियर वॉल किससे बनेगा, ये जो आगे का डायग्राम है दिस इज जस्ट शोइंग द कॉर्डेट लोब एंड कॉर्डेट प्रोसेस ऑफ द लीवर, बिकॉज एंटीरियर वॉल इज फॉर्म बाय कॉर्डेट लोब एंड कॉर्डेट प्रोसेस ऑफ द लीवर। ठीक है, ये जो हॉरिजेंटल सेक्शन है इस हॉरिजेंटल सेक्शन में भी एंटीरियर वॉल दिख रहा है, ये दिस इज द ग्रेटर सैक, ये जो है दिस इज द स्टमक इन सेक्शन, दिस इज द लेसर ओमेंटम एंड दिस इज द राइट फ्री मार्जिन ऑफ द लेसर ओमेंटम and this is the lesser sac which is communicating with the greater sac by the epiploic foramen. So anterior wall is formed by posterior surface of stomach and the posterior layer of the lesser omentum. Okay, so anterior wall, is it clear to all of you? Anterior wall of the lesser sac, kisi ko koi question hai anterior wall of lesser sac mein? Can clear it cannot done, बट शी कांट स्विम,
स्विमिंग करता एंटीरियर वॉल क्लियर है यहाँ पर हमने कैप का इस्तेमाल किया। अभी यहाँ पर देखिए रीड एट ईच सेंटेंस यूजिंग कैप विंडो यू आर टॉकिंग विंडोज जो होती हैं वो मेसेंट्री में होती हैं बेटा मेसेंट्री में विंडोज होती हैं बेसिकली विंडोज आर द ट्रांसलूसेंट एरियाज वेयर देयर इज वेरी लेस फैट बेसिकली फैट नहीं होता है मेसेंट्री में विंडोज दिखती हैं डिसेंट्री में विंडोज देखती हैं। अभी जब आप उसको लाइट के अगर जब आप स्पेसिमन उठाते हो और उसको लाइट के अगेंस्ट रखते हो तो जो मेसेंट्री फोल्ड में जहां जहां पे फैट एब्सेंट होता है वहां पे वो एरियाज ट्रांसलूसेंट एरियाज नजर आते हैं वो आप लाइट के अगेंस्ट देखते हो। बट अभी जो मैं पूछ रही हूँ उसका जवाब दो एंटीरियर वॉल समझ आ गई इज एंटीरियर वॉल ऑफ लेसर सैक इज क्लियर okay so now we go to the posterior wall now posterior wall as you can see in this diagram posterior layers of the greater posterior two layers of greater omentum that is third and fourth layer then the anterior superior surface of the transverse colon then the anterior layer of transverse mesocolon and then it will go to the posterior abdominal wall you can see it reaches the anterior aspect of the pancreas and then it will go to posterior abdominal wall theek hai ab अगर आप इस डायग्राम को देखो सो दिस इज अ लेसर सैक एंटीरियर वॉल हमने देख लिया पोस्टीरियर वॉल हम देखे द पोस्टीरियर वॉल इज ऑल्सो कवरिंग द एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ द किडनी सो किडनी ऑल्सो लाइज इन द पोस्टीरियर वॉल। अगर आप इसको बेसिकली आपने स्टमक के पोस्टीरियर रिलेशंस में स्टमक बेड पड़ा होगा ऑल द स्ट्रक्चर्स विच आर बेसिकली प्रेजेंट इन द स्टमक बेड जो स्टमक बेड में स्ट्रक्चर्स होते हैं बेसिकली पोस्टीरियर रिलेशंस ऑफ द स्टमक होते हैं दे ऑल फॉर्म द पोस्टीरियर वॉल ऑफ द लेसर सैक ठीक है जितने भी स्ट्रक्चर्स जो स्टमक बेड बनाते हैं दे ऑल द स्ट्रक्चर्स दे फॉर्म द पोस्टीरियर वॉल ऑफ द लेसर सैक ठीक है। तो देखो इसमें स्टमक का आउटलाइन ब्लैक कलर से दिया हुआ है इस डायग्राम में हियर यू कैन सी कौन कौन से स्ट्रक्चर्स उसके पोस्टीरियर रिलेशन में आ रहे हैं पार्ट ऑफ ट्रांसवर्स कोलन थोड़ा सा ही है बट पार्ट ऑफ ट्रांसवर्स कोलन ट्रांसवर्स मेसोकोलन एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ पैंक्रियास स्प्लीनिक वेसल्स यू कैन सी अ स्मॉल पार्ट ऑफ द लेफ्ट किडनी अपर पोल ऑफ लेफ्ट किडनी एट द अपर पोल इज द सुपर लेफ्ट सुपरारीनल ग्लैंड एंड दिस ब्राउनिश कलर इज डिनोटिंग द डायफ्राम सो ऑल दीज स्ट्रक्चर्स दे फॉर्म द पोस्टीरियर वॉल ऑफ लेसर सैक ठीक है। अगर आप स्टमक बेड का डायग्राम दिमाग में रखोगे तो इजिली आप पोस्टीरियर वॉल ऑफ लेसर सैक के स्ट्रक्चर्स इल्यूमिनेट कर सकते हो सिर्फ उसमें आपको क्या ऐड करना है पोस्टीरियर टू लेयर्स ऑफ ग्रेटर ओमेंटम ठीक है। तो सिर्फ पोस्टीरियर लेयर में आपको क्या ऐड करना है पोस्टीरियर टू लेयर्स ऑफ ग्रेटर ओमेंटम उसके बाद जो भी स्ट्रक्चर्स हैं स्टमक बेड में वो सब आपको इन्यूमरेट कर देंगे दैट इज पार्ट ऑफ एंटीरियर सुपीरियर सरफेस ऑफ ट्रांसवर्स कोलन ट्रांसवर्स मेसोकोलन देन एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ द बॉडी एंड बॉडी ऑफ हेड नेक एंड बॉडी ऑफ पैंक्रियास स्प्लीनिक वेसल्स अपर पार्ट ऑफ द लेफ्ट किडनी लेफ्ट सुपरारीनल एंड थोरैको एब्डोमिनल डायफ्राम पार्ट ऑफ डायफ्राम ठीक है। और जो जितने भी स्ट्रक्चर पोस्टीरियर स्टमक बेड में आते हैं वो सारे पोस्टीरियर वॉल ऑफ लेसर सैक बनाते हैं सो एंटीरियर वॉल ऑफ लेसर सैक इज फॉर्म बाय पेरिटोनियम कवरिंग द कॉर्डेट लोब एंड प्रोसेस ऑफ लीवर पोस्टीरियर लेयर ऑफ लेसर ओमेंटम पोस्टीरियर वॉल ऑफ द पोस्टीरियर सरफेस ऑफ स्टमक एंटीरियर टू लेयर्स ऑफ ग्रेटर ओमेंटम देन द पोस्टीरियर वॉल ऑफ द लेसर सैक इज फॉर्म बाय द posterior two layers of greater omentum and all the structures which are forming the stomach bed so stomach bed mein kya aata hai transverse colon transverse mesocolon anterior aspect of pancreas splenic vessels upper part of left kidney left suprarenal and the part of diaphragm theek hai to ye sare structures posterior wall of lesser sac banate hain ab aa gaya right and left margins of the lesser sac theek hai right or left margin of the lesser sac अब आपको पता है देखो इसमें ग्रेटर ओमेंटम काटा हुआ है एंटीरियर टू लेयर्स ऑफ द ग्रेटर ओमेंटम ग्रेटर ओमेंटम एंड इन बिटवीन द टू लेयर्स ऑफ ग्रेटर ओमेंटम देयर इज प्रेजेंट द लेसर सैक
ठीक है, बिटवीन द एंटीरियर एंड पोस्टीरियर लेयर्स ऑफ ग्रेटोमेंटम देयर इज प्रेजेंट द लेसर सैक। ठीक है, तो अब राइट और लेफ्ट मार्जिन कैसे बनेगी, ये देखो ये पूरी राइट मार्जिन है। ठीक है, ये अगर मैं इस डायग्राम में देखूं ये पूरी राइट मार्जिन है। सो राइट मार्जिन इज ऑफ द लेसर सैक इज फॉर्म बाय राइट मार्जिन ऑफ ग्रेटर ओमेंटम एंड अबव द फर्स्ट पार्ट ऑफ ड्यूडेनम इट इज फॉर्म बाय द राइट फ्री मार्जिन ऑफ लेसर ओमेंटम। तो इस डायग्राम को दिमाग में रखने का, राइट मार्जिन ऑफ सैक इज फॉर्म बाय राइट मार्जिन ऑफ ग्रेटर ओमेंटम एंड अबव द फर्स्ट पार्ट ऑफ ड्यूडेनम इट इज अ राइट फ्री मार्जिन ऑफ द लेसर ओमेंटम। और राइट फ्री मार्जिन के इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स याद रखते हैं। अब लेफ्ट मार्जिन किससे बनती है, लेफ्ट मार्जिन ऑफ द ग्रेटर ओमेंटम एंड अबव द ट्रांसवर्स कोलन इट इज फॉर्म बाय द ये स्प्लीन और स्टमक के बीच में क्या है, गैस्ट्रो स्प्लीनिक लिगामेंट। ठीक है, ये जो और अगर आप फर्दर आगे जाएं, ठीक है, तो ऊपर आता है लीनोरीनल लिगामेंट, वी विल सी दैट। ठीक है, अब ये जो ट्रांसवर्स सेक्शन है, अब आप हॉरिजॉन्टल सेक्शन उससे भी आप राइट एंड लेफ्ट मार्जिन लेसर सैक के याद रख सकते हैं। ठीक है, बिलो द ट्रांसवर्स कोलन, तो इसमें क्या है, ये हॉरिजॉन्टल सेक्शन में दिस इज द एंटीरियर एस्पेक्ट ऑफ डायग्राम, दिस इज द पोस्टीरियर एस्पेक्ट ऑफ द डायग्राम। एंटीरियर एस्पेक्ट दिस इज द बिलो द लेवल ऑफ ट्रांसवर्स कोलन, तो ये क्या है, ये आगे दिस इज द लेयर्स ऑफ ग्रेटर ओमेंटम, दिस इज द एंटीरियर टू लेयर्स, दिस इज आर द पोस्टीरियर टू लेयर्स, फर्स्ट एंड सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, और दोनों के बीच में ये क्या है, दिस इज द लेसर सैक। ठीक है, so this is the one is the right margin of lesser omentum greater omentum and another is the left margin. So right margin is formed by the, now you know right margin of lesser sac is formed by the right margin of the greater omentum and right free margin of lesser omentum. Agar hum left side pe aaye, left margin of the greater omentum below the level of transverse colon and this is the transverse section above the level of transverse colon. So this is the anterior aspect, this is the posterior aspect. Anteriorly, this is the section of liver. Here you can see stomach. This is the lesser omentum. This is the right free margin of lesser omentum. This is the spleen. Between the stomach and spleen, this is the gastrosplenic ligament. And between the spleen and the posterior abdominal wall, overlying the left kidney, this is the lino-renal ligament. So agar hum is diagram mein राइट मार्जिन ऑफ लेफ्ट मार्जिन देखो, सो राइट मार्जिन जो होती है अबव द लेवल ऑफ फर्स्ट ड्यूडेनम इट इज बेसिकली डेफिशिएंट, बेसिकली क्योंकि इट इज कम्युनिकेटिंग बाय द एपिक्लोइक फोरामेन बिहाइंड द राइट फ्री मार्जिन ऑफ लेसर ओमेंटम। लेफ्ट मार्जिन अबव द लेवल ऑफ ट्रांसवर्स कोलन इज फॉर्म बाय गैस्ट्रोस्प्लीनिक एंड लीनोरीनल लिगामेंट, गैस्ट्रोस्प्लीनिक एंड लीनोरीनल लिगामेंट। I again repeat, right margin of lesser sac is formed by right margin of greater omentum. Above the duodenum, right free margin of lesser omentum, and behind the right free margin, the two sacs are communicating. Left margin below the level of transverse colon is formed by the left margin of greater omentum and above the level of transverse colon it is formed by gastrosplenic and lino-renal ligament. Gastrosplenic and lino-renal ligament. Are the right and left margin clear to you? Lesser sac ki right or left margin aapko samajh aa gayi hai? Right side pe right margin of greater omentum and right free margin of lesser omentum, left side pe left margin of greater omentum get up below the level of transverse colon and above the level of transverse colon it is gastrosplenic and lino-renal ligament. ठीक है, then so अभी तक हमने lesser sac पे क्या क्या पढ़ी है, anterior boundary, posterior boundary, right margin, left margin. अब हम वापस ट्रांसवर्स वर्टिकल ट्रेसिंग पे जाएं, वर्टिकल ट्रेसिंग वाले डायग्राम पे, तो अपर मार्जिन, ठीक है, अपर मार्जिन इज फॉर्म बाय रिफ्लेक्शन ऑफ डायग्राम फ्रॉम द थोरैको एब्डोमिनल डायग्राम अप टू द लीवर, रिफ्लेक्शन ऑफ पेरिटोनियम फ्रॉम द थोरैको एब्डोमिनल डायग्राम टू द लीवर, दिस इज द अपर लिमिट ऑफ द लेसर सैक। ठीक है, सो ये इसकी आपने बाउंड्रीज लिखनी है, एंटीरियर, पोस्टीरियर, अपर,
then we know the it is by the folding of the greater peramentum and right and left margin. ये होगी boundaries of lesser sac. So lesser sac पे short note आता है, तो पहले है क्या lesser sac, फिर उसको amental bursa भी कहते हैं, क्यों कहते हैं वो आपको पता होना चाहिए, how it communicates with greater sac, why the epiploic foramen, फिर उसकी आपने boundaries देखनी है, ठीक है. अब What are the recesses? Recesses होते हैं मतलब उसकी extensions, कहाँ कहाँ पे वो extend कर सकता है, ठीक है. जैसे usually जो part और lesser sac का, अब इसकी तीन recesses है, upper recess, splenic recess, omental recess, ठीक है. Upper recess को हम hepatic recess भी कहते हैं, lower recess को omental recess भी कहते हैं. Splenic means जो left side पे extend कर रही है उसको splenic recess कहते हैं, ठीक है. And you can see this is basically a diagram, rough diagram, line diagram. And it you can see here it is communicating with the greater sac by the epiploic foramen. So upper recess जो होती है hepatic recess, the part of lesser sac which lies behind the caudate lobe of liver, उसको usually hepatic recess कहते हैं. The part of the lesser sac which is lying between the part of lesser sac which is lying between the two layers of greater omentum, that is known as omental recess or lower recess. And the part of the lesser sac which is lying between the linorenal ligament and gastrosplenic ligament, that is known as a splenic recess. Okay, I repeat, the part of the lesser sac which is lying between the behind the caudate lobe of liver, sorry, that is known as hepatic recess. The part of the lesser sac which is lying between the anterior and posterior layers of greater omentum, that is known as omental recess. And the part of the lesser sac which is lying between the gastrosplenic and linorenal ligament, that is known as the splenic recess. ठीक है, तो ये इसकी तीन recesses होगी, ठीक है. Now ये इसका applied aspect क्या है, now we will read one by one, ठीक है. Now अब हमें पता है कि जो posterior surface of stomach है वो anterior boundary, उसका anterior boundary of lesser sac बनाता है. Suppose ना stomach में आपने पढ़ा होगा कि stomach is the site where gastric ulceration can occur, ठीक है. अगर suppose किसी का gastric ulcer suppose किसी में इतना बढ़ गया है कि वो perforate कर जाए, if it perforates, ठीक है. अगर वो परफोरेट कर जाए तो परफोरेट करके कहाँ जाएगा, लेसर सैक में जाएगा, क्योंकि जो पोस्टीरियर सरफेस ऑफ स्टमक है वो उसका एंटीरियर बाउंड्री बना है. अब आपको पता है तो पोस्टीरियर सरफेस ऑफ स्टमक है वो पोस्टीरियर सरफेस ऑफ स्टमक वो उसकी लेसर सैक की एंटीरियर बाउंड्री बना रहा है. अगर वहां पे पोस्टीरियर सरफेस पे कोई अल्सर हो गया तो वो परफोरेट करके कहाँ जाएगा, लेसर सैक में जाएगा. लेसर सैक में उसका जो इन्फ्लेमेटरी सारा फ्लूड है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा. अब ये इन्फ्लेमेटरी फ्लूड यहाँ पे तो रहेगा नहीं, क्योंकि लेसर सैक जो है वो एपिथेलियल फोरामेन के थ्रू ग्रेटर सैक पे कम्युनिकेट करता है. बेसिकली इट कम्युनिकेट डायरेक्टली विद द हिपेटोरिनल पाउच ऑफ मॉरिसन. तो वो इन्फ्लेमेटरी फ्लूड कहाँ जाएगा, हिपेटोरिनल पाउच ऑफ मॉरिसन में. और हमें पता है हिपेटोरिनल पाउच इज अ मोस्ट डिपेंडेंट पार्ट ऑफ पेरिटोनियल कैविटी इन द सुपाइन पोजीशन. तो सारी इन्फेक्शन वहां पे इकट्ठी होती जाएगी, ठीक है. सो इफ देयर अकर्स अ परफोरेशन ऑफ द गैस्ट्रिक अल्सर प्रेजेंट ऑन द पोस्टीरियर सरफेस ऑफ स्टमक, द इन्फ्लेमेटरी फ्लूइड विल कलेक्ट इनटू लेसर सैक एंड फ्रॉम द लेसर सैक इट विल गो इनटू दैट हिपेटोरिनल पाउच ऑफ मॉरिसन, ठीक है. So gastric ulcer present on posterior wall of stomach may perforate into lesser sac and the inflammatory fluid may pass out through epiploic foramen into hepatorenal pouch. So ये इसका first clinical aspect है जो आपको याद रखना है कि अगर posterior wall of stomach पे कोई ulcer हुआ और वो perforate हुआ तो fluid कहाँ जाएगा, lesser sac से, और lesser sac से वो commonly कहाँ पे spread होगा, hepatorenal pouch of Morrison में, which is and you know that hepatorenal pouch is the most dependent of peritoneal cavity. अब उल्टा भी हो सकता है. Suppose कोई किसी का कोई सर्जरी हुआ है abdominal cavity में और secondarily post operatively काफी common होता है कि inflammatory fluid collect होता है hepatorenal pouch of Morrison में. वो हमने पढ़ा है कि hepatorenal pouch most dependent part of peritoneal cavity supine position में. तो पोस्ट ऑपरेटिवली मतलब ऑपरेशन कोई भी सर्जरी हुई है उसके सेकेंडरली अगर कोई सपोज इन्फ्लेमेशन होती है तो वो इन्फ्लेमेटरी फ्लूइड यूजुअली हिपेटोरिनल पाउच में इकट्ठा होता है.
अब हिपेटोरिनल पाउच कम्युनिकेट करता है वाया द एपिप्लोइक फोरामेन विद द लेसर सैक, तो उल्टा भी हो सकता है, हिपेटोरिनल पाउच से लेसर सैक में इन्फेक्शन आ सकती है और लेसर सैक से हिपेटोरिनल पाउच में इन्फेक्शन जा सकती है। तो इन दोनों का जो कम्युनिकेशन याद रखना है कि लेसर सैक से हिपेटोरिनल पाउच में इन्फेक्शन जा सकती है और हिपेटोरिनल पाउच से वाई एपिप्लोइक फोरामेन लेसर सैक में इन्फेक्शन जा सकती है, तो बोथ वे होता है। तो परफोरेशन अगर गैस्ट्रिक अल्सर की होगी तो लेसर सैक से हिपेटोरिनल पाउच में आएगी, और पोस्ट ऑपरेटिवली अगर कोई इन्फेक्शन हुई हिपेटोरिनल पाउच में एक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूइड तो वो कॉमनली लेसर सैक में जा सकती है। ठीक है, नाउ यू नो हर्निएशन, हर्निएशन इज अ एबनॉर्मल प्रोट्रूशन ऑफ दिस जॉइंट। ठीक है, नॉर्मल भी हो सकता है, नॉर्मली अकर्स ओनली ड्यूरिंग द डेवलपमेंटल फेज एंड एबनॉर्मली आफ्टर द बर्थ। ठीक है, तो अगर सपोज कोई हर्निएशन हुआ जैसे इस कंडीशन में हम देख रहे हैं, ठीक है, दिस इज द लेसर ओमेंटम और ये एपिप्लोइक फोरामेन है, एरो इज इन द एपिप्लोइक फोरामेन एंड यू कैन सी दिस इज द इंटेस्टाइनल लूप व्हिच इज गोइंग इनटू द लेसर सैक वाय द एपिप्लोइक फोरामेन। सो हर्निएशन इज अकरिंग इनटू द लेसर सैक वाय द एपिप्लोइक फोरामेन। ठीक है, सपोज स्ट्रैंगुलेशन ऑफ हर्निया हो गया, सो स्ट्रैंगुलेशन ऑफ हर्निया हो गया तो स्ट्रैंगुलेशन को अगर हमने खत्म करना है तो हमें उस स्पेस को वाइडन करना पड़ता है स्ट्रैंगुलेशन को रिमूव करने के लिए। उस स्पेस को वाइडन करना अब इस केस में बहुत डिफिकल्ट है, क्यों? क्योंकि ये राइट फ्री मार्जिन ऑफ लेसर ओमेंटम में बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट है जिसकी वजह से लेसर इस स्पेस को वाइडन करना बहुत डिफिकल्ट हो सकता है। इन द राइट फ्री मार्जिन ऑफ लेसर ओमेंटम देयर आर थ्री इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स आर प्रेजेंट, हेपेटिक आर्टरी, पोर्टल वेन एंड बाइल डक्ट, थ्री इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स आर प्रेजेंट in the right free margin of lesser omentum, that's why it is very difficult to open this space, widen this space. Okay, so if strangulation of hernia occurs in lesser sac, then reduction of hernia is not possible through epiploic foramen because you know in the right free margin of lesser omentum there are important structures are present. So uske liye hum the posterior wall of lesser sac se approach karte hain. And that is usually done through a bloodless plane which is present between the greater omentum and the transverse mesocolon. Okay, so this is the importance of the lesser sac that you should know. Then there is another condition that is known as pseudopancreatitis in which there occurs a accumulation of the fluid in the lesser sac due to the pancreatitis. Okay, so these are the important क्लिनिकल एस्पेक्ट ऑफ द लेसर सैक। ठीक है, तो लेसर सैक में आपको उसका अगर शॉर्ट नोट आता है आपको व्हाट इज स्पेस, व्हाट इज नोन एज ओमेंटल बर्सा, इट्स कम्युनिकेशन, इट्स बाउंड्रीज, इट्स रिसेसेस एंड इट्स क्लिनिकल एस्पेक्ट यू हैव टू राइट। इज इट क्लियर टू यू टिल हियर? ओके, फॉर द रेस्ट ऑफ यू इज इट क्लियर? दिस इज एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। Okay, so now we move further. We are left with a small part of the peritoneum. Now there is a topic given in your book, subphrenic lesser. Basically, now you know that the greater sac is divided by transverse colon and transverse mesocolon into supracolic compartment and infracolic compartment. Now the supracolic compartment is further divided by the reflection of peritoneum around the liver into subphrenic spaces. Subphrenic spaces. ठीक है, why now the where the subphrenic spaces is located? What are the boundaries? What are the communication? That knowledge is important from the surgical point of view because in any of this space accumulation of can accumulate. That is so pus accumulation means so infective fluid होता है वो इकट्ठा हो सकता है और फिर वहां पे abscess बन सकता है localized. ठीक है, so that are known as subphrenic abscesses. ठीक है, तो सब फ्रेनिक एब्सेसेस का जो डायग्नोसिस है क्लिनिकली करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है बिकॉज यू कांट एग्जामिन दी स्पेसेस इजीली क्लिनिकली। ठीक है, बट द नॉलेज, बाउंड्रीज एंड कम्युनिकेशन इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज इन एनी ऑफ दिस स्पेस इन्फेक्शन कैन अकर एंड एब्सेस फॉर्मेशन कैन अकर। ठीक है, नाउ दीस आर द सिक्स सब फ्रेनिक स्पेसेस। डिटेल में सारी स्पेसेस में नहीं जाएंगे। ठीक है, मतलब आपको उनका नाम पता होना चाहिए और कुछ स्पेसेस हमने ऑलरेडी पढ़ ली है, जैसे देर आर फोर इंट्रा पेरिटोनियल स्पेसेस एंड टू एक्स्ट्रा पेरिटोनियल स्पेसेस, राइट एंटीरियर इंट्रा पेरिटोनियल, राइट पोस्टीरियर, मतलब
एक राइट साइड पे दो इंट्रा पेरिटोनियल है एंटीरियर पोस्टीरियर और लेफ्ट साइड पे दो इंट्रा पेरिटोनियल है लेफ्ट एंटीरियर एंड लेफ्ट पोस्टीरियर। इसी तरह दो एक्स्ट्रा पेरिटोनियल है राइट एक्स्ट्रा पेरिटोनियल लेफ्ट एक्स्ट्रा पेरिटोनियल। ठीक है, नाउ राइट पोस्टीरियर इंट्रा पेरिटोनियल स्पोज को हम हिपेटोरिनल पाउच ऑफ मॉरिसन कहते हैं। राइट पोस्टीरियर इंट्रा पेरिटोनियल स्पेस को हम राइट एंटीरियर राइट पोस्टीरियर इंट्रा पेरिटोनियल स्पेस को so that is the same, uski boundary same hai. Right extra peritoneal is same, that is the bare area of liver. Right, sorry, left posterior intra peritoneal is same as a lesser sac. Okay, so uski boundaries wo hogi. Left extra peritoneal is same as a, it is present in relation to bare area of stomach. Okay, so ye aapne inke 6 spaces yaad, 6 naam yaad rakhe hain, par kuch to humne already kar liye hain, baki ke aapko और नाम पता होने चाहिए, इनके ज्यादा बाउंड्रीज की डिटेल आपको नहीं पता हो तो चलेगा। सो ठीक है, राइट पोस्टीरियर इंट्रा पेरिटोनियल सेम इज हिपेटोरिनल पाउच ऑफ मॉरिसन, राइट एक्स्ट्रा पेरिटोनियल इज सेम एज बेयर एरिया ऑफ लीवर, लेफ्ट पोस्टीरियर इज सेम एज लेसर सैक एंड लेफ्ट एक्स्ट्रा पेरिटोनियल इज बेयर एरिया ऑफ द स्टमक। सो इन दिस डायग्राम यू कैन सी द राइट राइट एंटीरियर इंट्रा पेरिटोनियल एंड राइट पोस्टीरियर इंट्रा पेरिटोनियल। सो राइट पोस्टीरियर इंट्रा पेरिटोनियल इज सेम एज अ हिपेटोरिनल पाउच ऑफ मॉरिसन व्हिच इज प्रेजेंट इन बिटवीन द लीवर एंड द एंटी रिस्पेक्ट ऑफ द राइट किडनी। हियर यू कैन सी सो बिटवीन द लेयर्स ऑफ द गैस्ट्रोफ्रेनिक लिगामेंट इन रिलेशन टू द फंडस ऑफ स्टमक देयर इज प्रेजेंट द बेयर एरिया ऑफ द स्टमक। ठीक है, नाउ व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ दिस, दिस स्पेसेस आर आल्सो इम्पोर्टेंट। हिपेटोरिनल पाउच का आपको पहले से पता है, दिस इज द मोस्ट डिपेंडेंट पार्ट ऑफ पेरिटोनियल कैविटी, स्पेसिफिकली एब्डोमिनल कैविटी प्रॉपर इन द सुपाइन पोजीशन। सो एनी इन्फेक्शन फ्रॉम द हिपेटोरिनल पाउच कैन पास इन टू द लेसर साइड बाय द एपिप्लोइक फोरामेन दैट यू नो। एंड नाउ रिमेंबर दिस, सी दिस डायग्राम। सो हियर यू कैन सी द, दिस इज द हिपेटोरिनल पाउच। Now hepatorenal pouch communicates below with the pelvic cavity by the right paracolic gutter. Now आपको पता है कि ये ascending colon है, descending colon है, उनके side पे जो spaces होती है उनको हम paracolic gutter कहते हैं। This is along the ascending colon is the right paracolic gutter or on the left side this is the left paracolic gutter. So the hepatorenal pouch होता है इट, अब आपको पता है कि वो लेसर सैक से कम्युनिकेट करता है बाय एपिप्लोइक फोरामेन, बट वो पेल्विक कैविटी से भी नीचे बिलो कम्युनिकेट कर सकता है बाय द राइट पैराकोलिक गटर। सो हिपेटोरिनल पाउच में अगर कोई इन्फेक्शन होती है इट कैन स्प्रेड इनटू लेसर सैक बाय एपिप्लोइक फोरामेन एंड इट कैन स्प्रेड इनटू पेल्विक कैविटी बाय राइट पैराकोलिक गटर। ठीक है, सो इस तरह से स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन हो सकता है। और दूसरा हमने बेयर एरिया ऑफ लीवर पढ़ा है, बेयर एरिया ऑफ लीवर इज बेसिकली राइट एक्स्ट्रा पेरिटोनियल स्पेस। अगर उस बेयर एरिया में कोई इन्फेक्शन हो जाती है, कोई एब्सेस फॉर्मेशन हो जाता है, यूजुअली दैट इज इन एमीबियासिस कंडीशन, तो दिस इज द इन्फेक्शन एंड दैट एब्सेस कैन रप्चर इनटू द राइट प्लूरल साइड कैविटी। राइट प्लूरल कैविटी यू स्टडी इन द थोरेसिक, जब हम थोरेक्स स्टार्ट करेंगे तो जो लंग्स होते हैं दे आर इनक्लोज इन द कैविटीज विच आर नोन एज प्लूरल कैविटी। सो इट कैन रप्चर इनटू द राइट प्लूरल कैविटी थ्रू द थोरैक्वाब्डोमिनल डक्ट। ठीक है, तो ये उसके रिलेशन में आपने याद रखना। सो हिपेटोरिनल पाउच इज वेरी इंपॉर्टेंट पाउच, रिमेंबर इट। ठीक है, नाउ इंफ्राकोलिक कंपार्टमेंट, तो ये है, तो हमने देखा कि सुप्राकोलिक कंपार्टमेंट है दैट इज डिवाइडेड इनटू सब फ्रेनिक स्पेसेस बाय द 6 सब फ्रेनिक स्पेसेस। इंफ्राकोलिक कंपार्टमेंट इज डिवाइडेड इनटू राइट एंड लेफ्ट पैराकोलिक गटर। राइट पैराकोलिक गटर they are also supine position. Now अब हमने पढ़ लिया है कि जो right paracolic gutter है that come जो right sorry this right paracolic gutter communicates above with the hepatorenal pouch of Morrison and below it communicates with the pelvic cavity. But जो left paracolic gutter है याद रखिए it does not communicate above with the supracolic compartment. एक मिनट। Now जो left paracolic gutter है it does not communicate above with the supracolic compartment because of the presence of phrenicocolic ligament. So aapne spleen mein bhi padha hoga left phrenicocolic ligament, and below it communicates with the pelvic cavity. So remember
your left paracoli gutter, it does not communicate with the supracoli compartment because of the presence of phrenicocolic ligament, but below it communicates with the pelvic cavity. So isme humne padha hai ki jo supracolic compartment hai, it is divided into subphrenic spaces, and the infracolic compartment is divided into right and left paracolic gutters. Right paracolic gutter communicates above with the hepatorenal pouch and below with the pelvic cavity. And the left paracolic gutter does not communicate with the supracolic compartment because of the presence of phrenicocolic ligament, but below it communicates freely with the pelvic cavity. ठीक है, इतना आपने याद रखना है. Then, फिर आपके बुक में जो लास्ट टॉपिक दिया हुआ है दैट इज अ पेरिटोनियल रिसेसेस और फोसा, उसमें सिर्फ आपने वो फोसा जो इतने सारे नाम लिखे हुए हैं वो कोई याद करने की जरूरत नहीं है. जस्ट याद रखो कि जब एम्ब्रियोनिक फेस होता है सो मेनी ऑर्गन्स आर इंट्रा पेरिटोनियल, मींस दे आर सस्पेंडेड बाय पेरिटोनियल फोल्ड, बट लेटर ऑन ड्यूरिंग द डेवलपमेंट दे लूज देयर पेरिटोनियल फोल्ड्स एंड दे बिकम रेट्रो पेरिटोनियल. बट कुछ ऑर्गन्स जब वो रेट्रो पेरिटोनियल बनते हैं फिर भी उनका स्मॉल पार्ट ऑफ पेरिटोनियल फोल्ड परसिस्ट कर जाता है. यूजली दैट हैपन्स इन रिलेशन टू ड्यूडेनोजेजुअल जंक्शन और इलियोसीकल जंक्शन या फिर पेल्विक न्यूरोकोलन के रूट के रिलेशन. तो वहां पे कई बार फोसास बनते हैं जिनको हम पेरिटोनियल फोसास और रिसेसेस कहते हैं. बाकी जो अभी फ्रॉम द ये जो फोसास है कि वहां पे वो पूछते हैं, बट एट द फर्स्ट वी डोंट आस्क एट द फर्स्ट एमबीबीएस लेवल. सो इन दिस रिलेशन एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम वी डोंट नीड टू रिमेम्बर दीज fossa. So these are the peritoneal recesses or fossas. Okay. So they are present in relation to duodenojejunal junction, ileocecal junction, and root of transverse vesiculum. Because some of the organs they are initially intraperitoneal, but later on they become retroperitoneal. So this is all about the peritoneum. So starting from first lecture, we have covered what is peritoneum. There are two types of peritoneum, parietal visceral, which includes a peritoneal cavity, and in between two layers of between the parietal visceral peritoneum, there is a peritoneal cavity which is basically a potential space and contains a thin film of serous fluid, peritoneal fluid. In certain conditions, there can occur accumulation of the fluid that is known as ascites, and then we have to drain that fluid. Now initially जब आपने functions of peritoneum में पढ़ा था so उसमें हमने पढ़ा था कि it has a आपने पढ़ा होगा अभी तक कि it has a lot of absorptive capacity. इसीलिए कई बार हमने जो आपने kidney failure के patients में काफी commonly situation सुना होगा that is dialysis is done, क्योंकि अभी ने ऊपर chat में दिखा था that is peritoneal dialysis is done. ठीक है, वो हम किडनी क्रॉनिक जो रीनल फेलियर पेशेंट्स होते हैं उसमें हम डायलिसिस करते हैं, दैट इज वी फिल्टर द होल ब्लड क्योंकि उसकी किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही होती है, एंड दैट इज बेस्ड ऑन द कंसेप्ट कि पेरिटोनियम हैज अ लॉट ऑफ एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी, दैट इज डन इन दोज पेशेंट्स डायलिसिस. ठीक है, इफ देयर अकर्स एक्युमुलेशन ऑफ फ्लूइड देन वी हैव टू ड्रेन द फ्लूइड, एंड सिमिलरली अगर ब्लड कोई ब्लड भी इकट्ठा हो सके किसी इंजरी से, एयर भी हो सके, इफ देयर अकर्स अ परफोरेशन ऑफ इंटेस्टाइन देन यू हैव टू रिमेंबर डिफरेंट पेरिटोनियल फोल्ड्स, उनके नेम, हर एक पेरिटोनियल फोल्ड की अटैचमेंट, उसके कंटेंट्स, स्पेसिफिकली आपको उसके ब्लड वेसल्स के नाम तो जरूर लिखने हैं, जैसे ग्रेटर ओमेंटम लिख रहे हो तो राइट एंड लेफ्ट गैस्ट्रो एपिप्लोइक वेसल्स, अगर आप लेसर ओमेंटम लिख रहे हो तो उसके दो जगह कंटेंट्स लिखने हैं, राइट फ्री मार्जिन और अटैच मार्जिन. स्पेसिफिकली लिखने हैं अटैच मार्जिन में एनास्टोमोसिंग राइट एंड लेफ्ट गैस्ट्रिक वेसल्स और राइट फ्री मार्जिन में हेपेटिक आर्टरी पोर्टल वेन बाइंडर. ठीक है, फिर आपने एपिप्लोइक फोरामेन क्या होता है वो आपको पता, फिर आपको सब डिविजन ऑफ पेरिटोनियल कैविटी है, ग्रेटर सैक, लेसर सैक, देन स्पेसिफिकली लेसर सैक पे क्वेश्चन आता है क्योंकि ग्रेटर सैक इज वेरी वाइड. ठीक है, दैट इज डिवाइडेड टू सुप्राकोलिक एंड इंफ्राकोलिक कंपार्टमेंट. ठीक है, सुप्राकोलिक कंपार्टमेंट में दे आर सबफ्रेनिक स्पेसेस, इंफ्राकोलिक में दे आर पैराकोलिक गटर्स. उसमें जो इंपॉर्टेंट सबफ्रेनिक स्पेस आपने याद रखनी दैट इज द लेसर सैक एंड द हेपेटोरीनल पाउच ऑफ मॉरिसन. देन दीज आर द इम्पॉर्टेंट जो आपको क्वेश्चन कवर किए गए हैं
फिर भी आपको कुछ पूछना है तो प्लीज आस्क।